सो गाइस वेलकम टू आवर न्यू यूट्यूब वीडियो। तो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे फायरबोल्ट स्मार्ट वॉच टॉक टू ब्लूटूथ कॉलिंग वेल सपोर्ट के साथ। सो गाइस सबसे पहले हम इसको खोलते हैं। गाइस हमें यहाँ पे एक स्मार्ट वॉच मिलती है जो किससे आज तरीके से गाइस इसके बाद हम इसको ओपन करते हैं तो हमें एक चार्जर केबल मिलता है जो मैग्नेटिक है, देख सकते हैं। इसको ऐसे लगाते हैं, देख सकते हैं। अब फिर हमें इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। अब इसका हम अनबॉक्स खोलते हैं। ये हमने चुकी है, इसको कर लेते हैं और हमें यहाँ पे कुछ जैसे हमें यहाँ पे कांग्रेचुलेशन लिखा है तो हम गाना बजा सकते हैं उससे। और यहाँ पे हम फायरबोल्ट नंबर 1 वारंटी रजिस्टर्ड है। यहाँ पे हमें बुक नाउ वॉलपेपर ऐप है, यहाँ पे गाना सुन सकते हैं इसमें। और ये हमारा मैनुअल है जिससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो अगर हमारी बॉक्स ऑन हो चुकी है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बॉडी है। ये मेटेलिक बॉडी है पूरी। और ये देखिए पीछे इसके सेंसर, मैं अगर खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए आप सेंसर है, देख सकते हैं। सो गाइस अगर आप इस वीडियो के फीचर्स, इस वॉच के फीचर्स जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पे 100 लाइक कर लीजिए तो हम इसके फीचर भी डाल देंगे। तो बाय बाय, थैंक यू।